अस्सलामुअलैकुम। तमाम नए सब्सक्राइबर्स को खुशामदीद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। भेड़िए की उम्र आमतौर पर 6 से 8 साल होती है, अगरचे बाज़ औक़ात ये 10 से 12 साल तक भी पहुंच सकती है। जंगल में इनकी उम्र कम होती है, जबकि कैद में रहने वाले भेड़िए ज्यादा उम्र तक जी सकते हैं। भेड़िए की रफ्तार काफी तेज होती है। ये आमतौर पर 50 से 60 किलोमीटर फी घंटा तक दौड़ सकते हैं, खास तौर पर जब शिकार कर रहे हों या खतरे से बचने की कोशिश कर रहे हों। इस्लाम में भेड़िए का जिक्र मुख्तलिफ हवालों से मिलता है। सबसे मशहूर वाक़या हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का है, जब उनके भाइयों ने अपने वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से झूठ बोला कि यूसुफ को भेड़िया खा गया है। इस वाक़े से भेड़िए की एक अलामती हैसियत बन गई, जो खतरे और आजमाइश की नुमाइंदगी करता है। इस्लामी रिवायात में भेड़िया एक मोहतात और चालाक जानवर के तौर पर भी जाना जाता है। भेड़िए आमतौर पर ग्रोहों में रहना पसंद करते हैं, जिन्हें पैक्स कहा जाता है। ये खानदानी ग्रोह होते हैं जहां वो मिलकर शिकार करते हैं और अपनी हिफाजत करते हैं। ताहम बाज़ औक़ात कुछ भेड़िए तन्हा रहने को तरजीह देते हैं, खास तौर पर जब वो अपना इलाका बनाना चाहते हैं या ग्रोह से निकाल दिए जाते हैं। अकेला भेड़िया वो होता है जो अपने ग्रोह या खानदान से अलग रहता है। यह आमतौर पर किसी खास वजह से ग्रोह से दूर हो जाता है, जैसे कि खुराक की कमी, इलाक़ाई झगड़े या कभी कभी जवानी में नया इलाका तलाश करने की ख्वाहिश। अकेला भेड़िया बहुत ज्यादा मोहतात और तजुर्बाकार होता है, क्योंकि उसे अपनी बका के लिए अकेले ही जद्दोजहद करनी पड़ती है। भेड़िए अपनी जिंदगी में शादी करते हैं। वो अमूमन एक ही साथी के साथ जिंदगी गुजारने को तरजीह देते हैं और ये जोड़ा मिलकर अपने बच्चों की परवरिश करता है। ये उनकी समाजी ढांचे का अहम हिस्सा होता है, जहां वो मिलकर शिकार करते हैं और अपने खानदान की हिफाजत करते हैं। भेड़िए और इंसान में कुछ खिसूसियात मुश्तरक हैं। दोनों समाजी मखलूक हैं जो ग्रोहों में रहते हैं और मिलजुल कर काम करते हैं। दोनों अपनी फैमिली की हिफाजत करते हैं और अपने बच्चों की परवरिश करते हैं। इसके अलावा दोनों में मसाइल हल करने और नई सूरत हालों के मुताबिक ढलने की सलाहियत भी पाई जाती है। भेड़िए बुनियादी तौर पर जिंदा जानवरों का शिकार करते हैं, लेकिन अगर मौका मिले तो मुर्दा जानवरों को भी खा लेते हैं। ये उनकी बका की हिकमत अमली का हिस्सा है, जिससे वो मुश्किल हालात में भी खुराक हासिल कर सकते हैं। मजमूई तौर पर भेड़िए शिकार को तरजीह देते हैं, लेकिन हालात के मुताबिक खुद को ढाल लेते हैं। भेड़ियों से हमें कई अहम इंसानी रवैये सीख सकते हैं, जैसे ताउन। भेड़िए झुंड में रहकर एक दूसरे की मदद करते हैं, जो हमें बताता है कि मिलजुल कर काम करना कितनी अहमियत रखता है। दूसरा, खानदानी ताल्लुकात। भेड़िए अपने खानदान के साथ मजबूत ताल्लुक रखते हैं, जो हमें खानदान की अहमियत का दर्स देता है। तीसरा, लचक। भेड़िए हालात के मुताबिक खुद को ढाल लेते हैं, जो हमें सिखाता है कि जिंदगी की मुश्किलात में लचक दिखाना जरूरी है। चौथा, रहनुमाई। भेड़िए की क़यादत और रहनुमाई हमें बताती है कि एक मजबूत लीडर का होना कितना जरूरी है। इन मजबूत खुसूसियात से हम अपनी जिंदगी में बेहतरी ला सकते हैं। भेड़िया कुछ ममालिक में कौमी निशान के तौर पर इस्तेमाल होता है। मिसाल के तौर पर भेड़िया तुर्की का कौमी जानवर है और इसे वहाँ की सकाफत में अहम मुकाम हासिल है। भेड़िए की खुसूसियात जैसे बहादुरी और खुद मुख्तारी की वजह से उसे बहुत से ममालिक में एक अहम अलामत समझा जाता है। भेड़िए को कैद में रखा जा सकता है। चिड़ियाघरों या वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज में उन्हें रखा जाता है ताकि उनकी हिफाजत की जा सके या तहकीक की जा सके, लेकिन उन्हें कैद में रखने के लिए मुनासिब माहौल और देखभाल की जरूरत होती है ताकि वो सेहतमंद रहें। भेड़ियों के बच्चे आमतौर पर एक खास उम्र तक अपने वालिदैन के साथ रहते हैं और उनकी मदद करते हैं, खास तौर पर शिकार में। लेकिन जब वालिदैन बूढ़े हो जाते हैं तो भेड़िए के बच्चे अमूमन अपनी राह अलग कर लेते हैं। इंसानों के मुकाबले में भेड़ियों में वालिदैन की बुढ़ापे में देखभाल का निज़ाम कमजोर होता है। इस्लामी तालीमात के मुताबिक जिन्नात एक मखलूक है जिन्हें इंसानों की तरह खास सलाहियतें दी गई हैं। भेड़िए को लेकर ऐसी कोई खास बात नहीं मिलती कि वो जिन्नात को देख सकते हैं या उनका शिकार कर सकते हैं। ये ज्यादातर लोक कहानियों और रिवायात का हिस्सा है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।